Hello kids, welcome to my channel. Today's video, read aloud the long sound of vowel A. एक ही लंबी साउंड इसमें हमें पढ़नी है. SNAKE snake, WHALE whale, GRAPES grapes, APRON apron. नीचे यहाँ पर और वर्ड्स दिए हैं जिसमें लॉन्ग साउंड्स ऑफ ए आ रही है. वाउल ए, JAIL जेल, TAIL टेल, MAIL मेल, FAIL फेल, TRAIL ट्रेल, LAKE लेक, शाबाश, CAKE केक, खींचना है इसमें आपको साउंड को ए की. BAKE बेक, DRAKE ड्रेक, SNAKE स्नेक. नेक्स्ट इज GATE गेट, DATE डेट, HATE हेट, LATE लेट, PLATE plate. Next is RAIN rain, TRAIN train, CHAIN chain, STAIN stain, BRAIN brain, SAY say, MAY may, BAY bay, PAY पे, PLAY प्ले. तो आप अपने बच्चों को ऐसी लॉन्ग साउंड ए, वाउल ए के वर्ड्स करा सकते हैं, इसकी प्रैक्टिस करा सकते हैं. अगर आपको लगता है मेरी ये वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कमेंट और शेयर भी ज़रूर करें. थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग.